हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। आज हम करेंगे नोट मेकिंग का एग्जांपल। इससे पहले भी मैंने इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने व्हाट इज नोट मेकिंग, इट्स एडवांटेजेस, फॉर्मेट, प्रोसीजर, पॉइंट्स टू रिमेम्बर एंड टोटल वेटेज को डिस्कस किया था। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप प्लीज जाकर वो वीडियो देख लीजिए। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज गो एंड वॉच द वीडियो। आई विल प्रोवाइड यू द लिंक फॉर द सेम इन द डिस्क्रिप्शन एज वेल। चलो फ्रेंड्स, हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक हमारा है नोट मेकिंग का एग्जांपल। तो आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी स्क्रीन पर ऑलरेडी नोट मेकिंग के लिए जिस तरीके से आपके एग्जाम पेपर में आता है उस तरीके से मैंने एक पैराग्राफ ओपन करके रखा है, कॉपी करके रखा है, ऑलरेडी मेरे पास है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने ब्लू हाईलाइट किए हैं ये वो पॉइंट्स हैं जिनको मैं यूज करूंगी जब मैं अपना नोट मेकिंग आपको करके दिखाऊंगी। फ्रेंड, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो भी आपको पैसेज दिया होगा आपको उस पैसेज को रीड करना है अच्छे से, और जो जो पॉइंट्स आपको इम्पोर्टेंट लगते हैं आपको उनको अंडरलाइन या हाईलाइट करते जाना है ताकि जब आप अपने एग्जाम में नोट मेकिंग लिखें तो आपको ज्यादा टाइम ना लगे। तो चलो फ्रेंड्स, हम अपना पहले सबसे पहले हम अपना जो हमें पैराग्राफ दिया हुआ है हम उसको रीड करेंगे। हाउ डज टेलीविजन अफेक्ट आवर लाइफ? इट कैन बी वेरी हेल्पफुल टू पीपल हु carefully choose the shows that they watch. Television can increase our knowledge of outside world. There are high quality programs that helps us understand many fields of study, science, medicine, the different arts and so on. Moreover, the television benefits very old people who can't leave the house, as well as patients in hospitals. It also offers non-native speakers the advantage of daily informal language practice. They can increase their vocabulary and practice listening. On the other hand, there are several serious disadvantages of television. Of course, it provides us with a pleasant way of relax and spend our free time, but in some countries, people watch television for an average of 6 hours or more a day. Many children stare at the TV screen for more hours a day than they spend on anything else, including studying and sleeping. It's clear that TV has a powerful influence on their lives, and that its influence is often negative. Recent studies show that after only 30 seconds of television viewing, a person's brain relaxes the same way that it does just before the person falls asleep. Another effect of television on the human brain is that it seems to cause poor concentration. Children who view a lot of television can often concentrate on subject of only 15 to 20 minutes. They can pay attention only for the amount of time between the commercials. Another disadvantage is that television often causes people to become dissatisfied with their own lives. Real life does not seem so exciting to the people. To many people, television becomes more real than reality and their own life seems boring. Also, many people get upset or depressed when they can't solve problems in real life as quickly as television actors seem to. Before a child is 14 years old, he or she views 11,000 murders on the TV. He or she begin to believe that there is nothing strange about fights, killings, and other kind of violence. Many studies show that people become more violent after viewing certain programs. They may even do the things that they see in a violent show. हमने अपना पैराग्राफ पढ़ लिया, इस तरीके से आपका पैराग्राफ आएगा। उस पैराग्राफ के बाद क्या है? अब आपको दो क्वेश्चन दिए होंगे। ऑन द बेसिस ऑफ योर रीडिंग ऑफ द अबव पैसेज, मेक अ नोट ऑफ इट यूजिंग हेडलाइंस एंड सब हेडिंग्स। यूज द रिकॉग्नाइजेबल एब्रीविएशन, मिनिमम 4 फॉर अ फॉर्म एंड अ फॉर्मेट यू कंसीडर सुटेबल। सप्लाई अ सुटेबल टाइटल टू इट। हमें क्या बोला है, आपने अपना पैराग्राफ पढ़ लिया है, आपको उसके नोट्स बनाने हैं हेडिंग्स और सब हेडिंग्स के साथ, आपको एब्रीविएशंस भी यूज करनी है। फ्रेंड्स, एब्रीविएशंस यूज करना मत भूलिएगा। चलिए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने ब्लू कलर से मार्क कर रखे हैं पैराग्राफ में वर्ड्स जिनको मैंने यूज किया है नहीं नोट मेकिंग में, और जो नोट मेकिंग में मेरे ग्रीन कलर के हाईलाइटेड आएंगे वो मेरी की एब्रीविएशंस हैं, की वर्ड्स हैं जिनको मैंने शॉर्ट करके लिखा है। ये मिनिमम 4 होना चाहिए जैसे कि आपके क्वेश्चन में मेंशन है। हमने पैराग्राफ पढ़ लिया, हमारे पैराग्राफ में किसके बारे में बात की गई है, टेलीविजन के इफेक्ट्स और टेलीविजन के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की बात की गई है। तो हम अपना टॉपिक, हमारी जो हेडिंग होगी, हमारा जो टाइटल होगा नोट मेकिंग का, वो क्या होगा, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ टेलीविजन। आप अपने अकॉर्डिंग भी उसको लिख सकते हैं, आप सिर्फ टेलीविजन भी डाल के रख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड कर।
मेरे को लगा कि इसमें एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दोनों बताई गई हैं, इसलिए मैंने एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ टेलीविजन लिखा है। उसके बाद मैंने उसका टाइटल के बाद हमारा जो आएगा, हमने उसको हेडिंग दी है। फर्स्ट पैराग्राफ में किसके बारे में बात की गई है, उसकी एडवांटेजेस के बात की है। मैंने एडवांटेजेस के अंदर भी उसके अंदर पॉइंट बनाया है, दैट इज द फर्स्ट वन इज इंक्रीज नॉलेज, NOW स्टैंड्स फॉर नॉलेज। टेलीविजन क्या करता है, हमारी नॉलेज भी बढ़ाता है। किस किस से रिलेटेड नॉलेज बढ़ाता है, अब मैंने पॉइंट्स के अंदर सब पॉइंट्स डाल दिए हैं। किस किस की नॉलेज बढ़ाता है, ऑफ आउटसाइड वर्ल्ड, साइंस, मेडिसिन, डिफरेंट आर्ट फॉर्म। आप देख सकते हैं कि जो जो पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं, मैंने वही पॉइंट्स यहाँ पे भी हाईलाइट किए हैं। इससे मुझे इजी हुआ कि मैंने जो ये पॉइंट मुझे इंपॉर्टेंट लगा कि वो मेरी नोट मेकिंग का पार्ट बन सकता है, मैंने उन्हीं पॉइंट्स को यहाँ पे उठा के लिख दिया है। उसी के बाद नेक्स्ट नेक्स्ट सब पॉइंट जो है, उसमें रिक्रिएशन की भी बात की गई है। किन पीपल्स के लिए, ओल्ड पीपल्स के लिए और पेशेंट्स के लिए। पेशेंट्स के लिए, वो पेशेंट, वो ओल्ड पीपल जो अपना घर नहीं छोड़ सकते, उनको भी तो थोड़ा एंटरटेनमेंट चाहिए, तो उनके लिए भी टेलीविजन क्या है, एक बेस्ट रोल प्ले करता है। नेक्स्ट सब पॉइंट मैंने बनाया इनफॉर्मल लैंग्वेज प्रैक्टिसेस। हम टीवी के थ्रू कई डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस भी सीख सकते हैं। उसके बाद मैंने फोर्थ सब पॉइंट बनाया इंक्रीज वोकैब एंड प्रैक्टिस लिसनिंग। ये हमें किस में हेल्प करता है, इट हेल्प्स अस इन इंक्रीजिंग आवर वोकैबुलरी। हमारी वोकैबुलरी कितनी अच्छी है, हमें डिफरेंट डिफरेंट वर्ड सीखने को मिलते हैं टेलीविजन के थ्रू, और ये हमें सुनने की भी आदत डालता है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं सेकंड पैराग्राफ में किसके बारे में बात की गई, उसके डिसएडवांटेजेस के बारे में बात की है। तो मैंने डिसएडवांटेजेस को पॉइंट बना दिया, सब हेडिंग बना दी और मैंने उसके पॉइंट्स लिख दिए। उसमें क्या डिस्कस की गया, पीपल वॉच फॉर 6 आवर्स। पीपल क्या करते हैं, टीवी को 6-6 घंटे से भी ज्यादा, 6 घंटे या 6 घंटे से भी ज्यादा ज्यादा देखते हैं। चिल्ड्रन स्टेयर एट द स्क्रीन फॉर आवर्स। छोटे छोटे बच्चे क्या करते हैं, टीवी को अगर आप उनके फेवरेट शोज लगा दोगे तो वो कुछ नहीं करेंगे, उनको ना खाना चाहिए ना पानी चाहिए, उनको बस उनके फेवरेट शोज चाहिए, बेशक वो 6 घंटे हो, बेशक से वो 6 घंटे से ज्यादा हो। टीवी का नेगेटिव इन्फ्लुएंस भी हो रहा है, जिस वजह से हमें क्या हो रहा है, हम लोग किसी और चीज पे ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ हमें टीवी से मतलब है। नेक्स्ट है हमारा इफेक्ट ह्यूमन ब्रेन। टेलीविजन को अगर हम 6 या 6 घंटे से ज्यादा रेगुलर देखते हैं तो हमारे इट अफेक्ट आर ह्यूमन ब्रेन, इट अफेक्ट आर ब्रेन। कैसे, ये हमारे को कंसंट्रेशन करने में हेल्प नहीं करता, इससे हमारे जो कंसंट्रेशन लेवल है वो क्या हो जाता है, एकदम पुअर हो जाता है। हमें क्या लगता है कि हम टेलीविजन देख रहे हैं तो हमें ये लगता है कि ओके टेलीविजन में ये चल रहा है, ये वाला सीरियल चल रहा है, ये वाला शो चल रहा है, हम अपनी पढ़ाई पे या किसी और चीज पे कुछ भी तरह का कंसंट्रेशन नहीं करते। नेक्स्ट पैराग्राफ में फ्रेंड्स उसके इम्पैक्ट की बात की गई है कि उसका क्या इम्पैक्ट है नॉर्मल लाइफ पे। तो क्या इम्पैक्ट है, फील्स लाइफ नॉट वेरी एक्साइटिंग। लोग क्या करते हैं, लोगों को लगता है कि जो टेलीविजन में हो रहा है वही सब सच है, हमारी नॉर्मल लाइफ जो रियल लाइफ है वो कुछ भी नहीं है। टीवी मोर रियल, लाइफ सीम्स बोरिंग। टेलीविजन रियल लगता है और हमारी जो रियल जिंदगी है वो क्या लगती है, हमें बोरिंग लगती है। डिप्रेशन व्हेन वी कांट सॉल्व प्रॉब्लम, हमें तब डिप्रेशन होने लगता है, हम लोगों को टेंशन होने लगती है जब हम कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाते। क्यों, क्योंकि टीवी एक्टर्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, फटाफट मिनटों में कोई भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल लेते हैं, लेकिन रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता। लास्ट में क्या, लास्ट पैराग्राफ में किसकी बात की गई है, लास्ट पैराग्राफ में वॉयलेंस की बात की गई है। मैंने लास्ट पैराग्राफ में से पॉइंट उठाया, वॉयलेंस शोन ऑन टीवी, वॉयलेंस भी दिखाई जाती है, चिल्ड्रन बिकम वॉयलेंट। चिल्ड्रन क्या हो जाते हैं, चिल्ड्रन को लगता है अगर टीवी में ऐसा सब हो रहा है तो वो रियल लाइफ में भी हो सकता है, तो वो क्या हो जाते हैं, वॉयलेंट बन जाते हैं। किलिंग सीम्स नॉर्मल, बच्चों को क्या लगता है, बंदों को क्या लगता है कि किलिंग कुछ नहीं होता, मार दो जिसका मन करे उसको मार दो। तो ये सब हमारे टीवी के साइड इफेक्ट्स, इम्पैक्ट्स ऑफ वायलेंस जो हम लोग टेलीविजन से सीखते हैं, उसके बारे में मैंने नोट मेकिंग बना लिया। अब आपने नोट किया होगा कि मेरे नोट मेकिंग में मैंने कुछ ग्रीन हाइलाइटेड वर्ड्स लिखे थे जो मेरे थे की टू एब्रीविएशन, मैंने उनको भी यहाँ पे एक्सप्लेन करके लिखा है। देखिए मैंने पीपीएल डॉट को लिखा है पीपल, नो नॉलेज की मैंने शॉर्ट फॉर्म लिखी है नो, एंड को मैंने सिंबल से रिप्रेजेंट किया है, डिफरेंट की मैंने शॉर्ट फॉर्म यूज किया, वोकैबुलरी को मैंने वोकैब लिखा है, लैंग्वेज को मैंने लैंग लिखा है, आर्ट्स की मैंने शॉर्ट फॉर्म यूज किया, नेगेटिव की जगह मैंने नेगेटिव साइन यूज किया है, कंसंट्रेशन को मैंने कंसर्न लिखा है, टेलीविजन को मैंने टीवी लिखा है, प्रॉब्लम को मैंने प्रॉब्लम की शॉर्ट फॉर्म में लिखा है। इसको आप अ काइंड ऑफ व्हाट्सएप लैंग्वेज भी बोल सकते हैं जो हम आजकल व्हाट्सएप पे यूज करते हैं, तो आप वो वर्ड्स भी आप इसमें यूज कर सकते हैं, बट आपको वो वर्ड्स यूज करने हैं जिनकी आपको फुल फॉर्म पता हो, आप उनको डिफाइन कर सको। नेक्स्ट आप अपने ऊपर पैसेज पढ़ा है
आपने जिसका नोट मेकिंग किया है उसकी आपको समरी भी लिखनी है 80 वर्ड्स। डिफरेंस ये 3 मार्क्स की आती है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे नोट करके लिखी हुई है। चलिए हम पढ़ते हैं। मैंने टॉपिक क्या दिया था, हेडिंग क्या दी थी, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ टेलीविजन। मैंने लिखा है वॉचिंग टेलीविजन इंक्रीजेस नॉलेज ऑफ द आउटसाइड वर्ल्ड, साइंस, मेडिसिन एंड डिफरेंट आर्ट। इट हेल्प्स ऑल पीपल्स एंड पेशेंट्स टू रिक्रिएट। इट ऑल्सो असिस्ट इन इनफॉर्मल लैंग्वेज प्रैक्टिस, इंप्रूविंग वोकैबुलरी एंड प्रैक्टिस लिसनिंग। हाउएवर इट also have some negative impact, such as it decreases our concentration level, life become boring, everything seems light, television also makes us violent. मैंने वर्ड्स में इसको खत्म कर दिया। फ्रेंड्स ये आपके खुद की लैंग्वेज में होना चाहिए, आप कुछ वर्ड्स पैराग्राफ में से उठा सकते हैं। इस तरीके से आपका नोट मेकिंग खत्म होता है। आपके नोट मेकिंग के 5 मार्क्स और आपने जो समरी अभी हमने एंड में लिखी है उसके 3 मार्क्स। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।